हेलो दोस्तों, SK इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों देखिए मेरे सामने ये बोर्ड आया रिपेयर होने, ये बेस ट्यूब का बोर्ड है। तो दोस्तों इस बोर्ड को मैं रिपेयर करना है, चल नहीं पा रहा है। सबसे पहले तो बेस ट्यूब के बोर्ड के बारे में आपको जानना पड़ेगा कि आपकी कौन सी चीज़ कहाँ पे है, क्या क्या इसमें बोर्ड में लगा हुआ है, कौन सी चीज़ क्या काम कर रही है। सबसे पहले तो ये चीज़ जाननी हो, क्योंकि दोस्तों कोई भी चीज़ आप रिपेयर करने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि उसमें एम्पलीफायर सेक्शन कौन सा है, ऑडियो बोर्ड सेक्शन कौन सा है, और उसमें आपका सप्लाई सेक्शन कौन सा है। और जब इस तरह की डेड की समस्या है, आपको कहाँ कहाँ पे क्या क्या चेक करना है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं इसके यहाँ पे 2 पेच लगे हुए हैं जो कि हमारे मॉसफेट और ट्रांजिस्टर पे कसे हुए हैं। मैं इनको ज़रा खोल लेता हूँ और फिर मैं आपको पहले एक छोटी सी इसकी बेसिक जानकारी देना चाहता हूँ बोर्ड की, कौन सी चीज़ मतलब क्या क्या कैसे कैसे है। क्योंकि जब तक पता नहीं रहेगा दोस्तों नए मैकेनिकों को, तो वे क्या चीज़ चेक करेंगे। देखिए दोस्तों ये है हमारा बोर्ड इसका। इसमें हमारा 12 वोल्ट टू यहाँ पे 30 0 30 यानी कि 25 0 25 से कन्वर्ट किया गया है यहाँ पे इस पावर अप बूस्टर सप्लाई द्वारा। यहाँ पे 2 मॉसफेट लगे हुए हैं P55, और यहाँ पे हमारी कंट्रोल आईसी से ड्राइव करके यहाँ पे इन डायोड पे जाके बड़े वाले कैपेसिटर 25 0 25 बन के यहाँ पे एम्पलीफायर पे आ रही है। तो ये जो सेक्शन देख सकते हो आप, ये इधर का जो सेक्शन देख रहे हैं ये सप्लाई सेक्शन है बूस्टर का। और ये जो नीचे का सेक्शन देख रहे हैं आप इधर से, ये एम्पलीफायर सेक्शन है। तो दोस्तों जब पहले तो हमें सप्लाई चेक करनी होती है, उसके बाद एम्पलीफायर सेक्शन। तो दोस्तों पहले मैं इसे यहाँ पे ऐसे ही वापस लगा देता हूँ। ये एम्पलीफायर सेक्शन के 2 ट्रांजिस्टर लगे हैं, एक एनपीएन एक पीएनपी, ठीक है। और ऊपर जो लगे हैं हमारे वे मॉसफेट सेक्शन के हैं, वो हमारा सप्लाई सेक्शन। तो ये जो दोस्तों इसमें सफ़ेद जिक लगी हुई है, ये लगा हुआ है हमारे ऑडियो वगैरह के लिए। ये 4 डायोड लगे हुए हैं इसके। यहाँ पे 12 वोल्ट से आके सीधा हमारा 25 0 25 जो बूस्टर सप्लाई बननी है, ठीक है दोस्तों। अब मैं ज़रा इसको ऐसे ही पैक कर देता हूँ पहले, क्योंकि दोस्तों इसे चेक करने से पहले हम इसको यहाँ पे पैक करेंगे। क्यों? क्योंकि जो इसकी ट्रांजिस्टर और मॉसफेट हैं वे बिना उसके अगर हम इसे ऑन करते हैं तो काफ़ी हीट हो सकते हैं, और वो बिना हीट सिंक के ख़राब भी हो सकते हैं। तो इसको पहले ऐसे ही पैक कर देते हैं। देखिए दोस्तों इसमें एक छोटा सा बोर्ड है, पहले इसके बारे में भी आपको जानना होगा, छोटा सी जानकारी। उसके बोर्ड के बारे में जान लिया आपने, उसमें सप्लाई है और एम्पलीफायर सेक्शन है, ठीक है। दोस्तों देखिए ये है इसका एक छोटा बोर्ड जिसे बोलते हैं ऑडियो बोर्ड। एक यहाँ पे फ्रिक्वेंसी का है और एक यहाँ पे गेन का है। गेन तब काम करता है जब नॉर्मल मोड पे चलता है, और फ्रिक्वेंसी और गेन दोनों तब काम करते हैं जब आपके बेस बूस्टर मोड पे चलता है। और देखिए दोस्तों इसमें 3 वायर हैं, एक इसमें +12 वोल्ट की, एक रिव्यू की, एक ग्राउंड की। तो रिव्यू और जो 12 वोल्ट लिखा है इसको आपको एक जगह टच कर देना है अगर आप नॉर्मल यूज़ चला के देखना चाहते हैं, और ग्राउंड एक जगह, तो यानी वो पॉजिटिव रह जाएगा फिर, और ग्राउंड माइनस। तो एक यहाँ 4558 दोस्तों आईसी लगी हुई है, जो कि इसकी क्रॉसओवर यानी कि बेस सेक्शन के लिए है। तो इसमें 2 टोन भी लगे हैं। तो इसमें ऑडियो के लिए 2 आरसी सॉकेट भी दिया है, और कुछ नहीं है इसमें। नॉर्मल यहाँ पे एक जिक लगी हुई है, जो कि एक सिग्नल के लिए, एक 12 वोल्ट के लिए है और एक ग्राउंड के लिए है, इसमें प्लस माइनस। तो दोस्तों सबसे पहले आप इसको चेक करते हैं, मैं आपको चेक करने का तरीका बताता हूँ इसका। देखिए मैंने यहाँ पे 12 वोल्ट का कोई भी आपको बैटरी से ले लें। तो दोस्तों जो मेरा बोर्ड था ऊपर जो लगा हुआ है सीरीज बोर्ड, वो कंप्लीट पावर बोर्ड जो है, उसमें देखिए 12 वोल्ट प्रेजेंट रहती है हमेशा। तो देखिए 12.75 वोल्टेज आ रही है यहाँ पे, ठीक है। अब इस 12.75 को हमें इसमें देना है। कैसे देना है देखिए समझ लीजिए, जो इसका माइनस है ग्राउंड वाले पे रखना है, यहाँ पे इसके पेच कस देने हैं नॉर्मली। दोस्तों इसमें यहाँ पे डीसी फ्यूज लगा रहता है जो आप साइड में देख रहे हैं, ये आपको 30 एम्पेयर से ऊपर नहीं लगाना है, 30 एम्पेयर इसकी लास्ट वैल्यू है, ठीक है ना। और इसका देखिए एक हमने निगेटिव ग्राउंड पे कर दिया और एक पॉजिटिव प्लस वी पे कर देंगे। देखिए दोनों पे अभी नहीं चलेगा, हम कोई सी पे भी लगा दें दोस्तों। देखिए यहाँ पे एक एलईडी है पावर की छोटी सी, वो अभी नहीं चलेगी। क्यों नहीं चलेगी? क्योंकि दोस्तों अभी हमें सिग्नल के लिए हमने वायर नहीं लगाया, जो कि हम गाड़ी वगैरह में ऑन करने के लिए लगाते हैं। देखिए हमने प्लस वोल्टेज पे लगा दिया, +12 वोल्ट पे, यानी कि बैटरी के 12 वोल्ट पे, ठीक है। अभी देखिए वो हमारे सर्किट में लाइन चालू नहीं हुई है, मतलब सर्किट ऑन नहीं हुआ है, ओपन नहीं हुआ, चला नहीं है अभी। और जैसे ही देखिए उस रिव्यू पे REW लिखा है जिसपे, इस पर हम अगर ये दूसरा जंपर ठा के लगा देते हैं, देखिए कि यहाँ पे पावर आ चुकी है तुरंत, ठीक है ना। इस तरह से आपको चेक करना है नॉर्मली। तो ये हमें इस पर चेक करने का तरीका इसका सिंपल यही है, इस पर लगा देंगे ग्राउंड को छोड़ के, इन दोनों को एक जगह टच करके 12 वोल्ट की प्लस वोल्टेज लगा देंगे इस पर, और हमारा यहाँ पे एम्पलीफायर ऑन हो जाएगा। ये एम्पलीफायर ही है दोस्तों, एक तरह का बूस्टर। कस्टमर में इसे ऐसे ही लेगा दोस्तों, जो कस्टमर मेरा सब्सक्राइबर है वही लेके आए थे इसको। तो उन्होंने कहा सर इसको रिपेयर करो, मेरे समझ में नहीं आ रहा,
और मैंने काफ़ी देखा ये। तो दोस्तों देखिए अभी आ चुका। अब इसमें करना क्या है, आपको यहाँ पे स्पीकर के या कॉलम के जो भी आपके पास अवेलेबल हो, लेकिन याद है 100 वाट से ऊपर हो उस चीज़ का लगाना। तो मेरे यहाँ पे जो कॉलम है ये यानी कि बेस जो है वो 400 वाट की है, 400 वाट का सिंगल स्पीकर। तो उसमें डबल स्पीकर है, सिंगल सिंगल में मतलब। तो दोस्तों देखिए मैंने यहाँ पे लगा दिया। अब इसको कैसे चेक करना, देखिए यहाँ पे ऑडियो ऑडियो के लिए लगाते हैं। पहले आपको इसकी वोल्टेज चेक करनी है, सभी चेक कर, वैसे चलाने से पहले एक बार वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ। देखिए कैसे काम करता है ये बाहर से। यहाँ पे बूस्टर है, देखिए दोस्तों ये पहले सबसे पहले मैं अब ये जो हमारी आउटपुट हो रही है इन वाले कैपेसिटर पे आ रही है जो वोल्टेज मैं दिखाना चाहता हूँ आपको। देखिए 12 वोल्ट से कैसे 60 वोल्ट बना, देखिए 60.5 वोल्टेज। तो देखिए 60.5 वोल्टेज बनने कितना बेहतरीन तरीके से ये बूस्टर काम कर रहा है, जिसमें लगा हुआ है काफ़ी पावरफुल हैवी बूस्टर लगाया गया है। और इसके एम्पियर भी 10 हैं, 10 एम्पियर 10-12 एम्पियर ले सकता है। अब देखिए जो ऑडियो बोर्ड पे जाते हैं, एक बार माइनस में एक बार प्लस में 12 वोल्टेज जा रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे वोल्टेज आ रहे हैं 60 वोल्टेज। अब मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए दोस्तों ग्राउंड पे टच करके। दोस्तों अभी तो नॉर्मली देखिए छोटे वोल्टेज हैं। अब देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, एक ग्राउंड पे रख के दिखाता हूँ, एक तरफ प्लस एक तरफ माइनस में 30 वोल्टेज मिलते हैं। देखिए प्लस के 30 और यहाँ पे माइनस के 30। तो दोस्तों बोर्ड में तो करंट हमारा प्रॉपर अब आ चुका है। अब करते हैं इसकी टेस्टिंग ऑडियो लगा के, इसमें ऑडियो की पिन लगा के। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे हम नॉर्मली आरसी सॉकेट में पिन लगा देते हैं और नॉर्मली कोई फ़ोन से गाना प्ले करके चेक करते हैं इसको। अगर आप इसे घर पे यूज़ करना चाहते हो तो ऐसे चेक चला सकते हो, जैसे मैं चला रहा हूँ। तो मैं यहाँ पे कोई गाना प्ले करता हूँ और ज़रा चेक करके दिखाता हूँ। तो मैंने गाना प्ले किया, देखिए वॉल्यूम इसकी फुल कर दिया है फ़ोन की। और मैं यहाँ पे देखिए दोस्तों अब आपके सामने देखिए गेन वाली वॉल्यूम भी फुल और फ्रीक्वेंसी वाली वॉल्यूम। तो हमें यहाँ पे कोई वॉल्यूम आवाज़ देखने को नहीं मिल रहा है। तो इसमें दोस्तों एक सॉकेट लगा हुआ है, वो टूट चुका है स्विच। तो दोस्तों देखिए मैं इसकी बीच वाली पिन पे इस तरह से लगाता हूँ। देखिए यहाँ पे नॉइस आ रही है। इसका कहने का मतलब ये है कि जो हमारे यहाँ पे सॉकेट है, जो स्विच जो है ये टूट चुका है। देखिए दोस्तों टच कर रहा हूँ मैं, देखिए टच करता हूँ तो काम कर रहा है। तो दोस्तों इसमें जो हमारी 3 पिनें हैं, देखिए देखिए दोस्तों एक प्रॉपर अब हमने यहाँ पे टच करके देखा तो चल रहा था। अब देखिए मैं थोड़ा सा यहाँ पे इसको रखता हूँ बोतल को और आपको बेस वेस करके देखा। देखिए वाइब्रेशन करती है बोतल भी अगर थोड़ी देर में, देखिए इस तरह से। देखिए काफ़ी अच्छा साउंड आ रहा है इसका। अगर हम यहाँ पे सॉकेट को टच कर रहे हैं, अगर हमारा अभी स्विच जो है हमारा दोस्तों, जो स्विच जो है छोटा वाला स्विच, अगर ये अब ख़राब हो चुका है, इसके ख़राब होने के कारण इसमें साउंड नहीं आ पा रहा था। एक तरफ इसमें 3 पिन होती हैं दोस्तों, टोटल 3 है। इसमें हम ये वाली चटक नहीं लगाएंगे, ये तो आपको स्विच नहीं मिल पाएगा जो इसमें लगा हुआ है। आपको ये चटक नहीं लगानी है। कैसे लगानी है, इसमें पहले 3 वायर कनेक्ट कर लेते हैं और जो इसकी 3 वायर हैं 3 के 3 पे ऐसे ही आपको कनेक्ट कर देना। नॉर्मली होता क्या है दोस्तों, एक तरफ इसमें बेस चलती है, एक तरफ आपकी ट्रेबल और बेस दोनों चलती है, मतलब मिड और ट्रेबल और वॉल्यूम दोनों चलते हैं। एक तरफ आप इसकी सिर्फ बेस की फ्रीक्वेंसी चलती है, यानी कि बेस चलती है खाली। तो यहाँ पे आपका 3 पिन वाला इस तरह का वॉल्यूम का ये जो चटकनी है स्विच, आपका ये काम करेगा इसमें। तो इस तरह से आपको ये लगाना है। यहाँ पे पहले हल्का सा फेविक्विक गिर कर नॉर्मली आपको लगा के चेक करना है। दोस्तों इसमें क्या है, 3 पिन है, बीच वाली जो है हमारी इनपुट है और साइड में हमारी उसके पास ही 45-58 से होकर जा रही है जो कि बेस पे काम करती है। एक नॉर्मली जो है वो हमारी सिंपल सीधी जा रही है जो कि हमारी मिड और ट्रेबल और यानी कि बेस, इन पे तीनों पे बढ़िया प्रॉपर बराबर काम करती है। तो इस कंडीशन में तो आपको वो जिसमें छोटी सी चटकनी लगी हुई है यानी कि सेलेक्टर जो है वो नहीं मिलेगा। तो आप यहाँ पे ये चटकनी लगा सकते हो जैसे मैंने लगाई है इस तरह से। और इसकी जो तीनों वायर है सीधी सीधी आपको इन तीनों पिन पे कनेक्ट कर दें, जो कि यहाँ पे पिन आप देख रहे हैं ये वाली, ठीक है ना दोस्तों। ये बीच वाली बीच पे
और जो पास वाली है जो आसपास है वो बिल्कुल ऐसे ही लगा देनी है, बिल्कुल सेम टू सेम, ठीक है। और इसकी सोल्डरिंग कर देनी है अच्छे से, ठीक है दोस्तों। क्योंकि आपका ये बिल्कुल सही सटीक तरीका है इसको बनाने का, क्योंकि ये जो आपके इसमें लगा हुआ है सेलेक्टर जो स्विच है ये आपको नहीं मिलने वाला मार्केट में। अगर मिल भी गया तो ये सेट नहीं बैठेगा, क्योंकि बिल्कुल प्रॉपर साइज़ नहीं मिल पाता है। आजकल मार्केट में यही होता है दोस्तों, और मिल भी जाएगा तो आपको काफ़ी कॉस्टली मिलेगा। और ये जो चटकनी है दोस्तों मैंने आपको दिखाई है, ये आपको 10 से 15 रुपये की मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। तो आप इसकी जगह उसको इसे यूज़ कर सकते हो, बहुत सिंपल है, बहुत ही काफ़ी अच्छा भी रहेगा। तो ये काम बिल्कुल प्रॉपर इसी तरह से करें, एक तरफ बेस एक तरफ नॉर्मल, ठीक है ना। अब देखिए दोस्तों हमने प्रॉपर ये लगा तो दिया है यहाँ पे, इसका एक दो जो टाका है वो सारे लगा देते हैं। और फिर मैं इसको आपको चेक करके दिखा देता हूँ। अभी आपने देखा अगर हम बीच वाली पिन से साइड वाला टच करें तो बेस भी चल रही थी, और उसके बाजू में टच करें तो हमारी मिड ट्रेबल भी काम कर रही थी, बेस भी, ठीक है ना। देखिए प्रॉपर तरीके से ऐसे हमने लगा दिया है ये, ठीक है। अब इसको यहाँ पे ग्लू गेर देंगे। ग्लू गेरने से पहले मैं एक बार चेक करना चाहता हूँ इसको कि ये प्रॉपर वर्क कर रहा है या नहीं। तो मुझे पूरा यकीन है ये काम करेगा, क्योंकि दोस्तों अगर आपका ये सॉकेट स्विच जो है, अगर आपका स्विच ख़राब हो जाता है इसकी वजह से आपका साउंड नहीं आएगा। तो सबसे पहले आपको ऐसे जैसे मैंने चिमटी लगा के देखी थी आपको चेक करना है। अब इसमें RC पिन लगाते हैं, RC सॉकेट में लीड लगाते हैं 2-in-1 वाली, और ज़रा अब इसको चेक करके देखते हैं। देखिए अब यहाँ पे नॉइज़ आ रही है, पहले नॉइज़ ऐसे नहीं आ रही थी हाथ लगाने में। अब गाना प्ले करता हूँ, देखिए दोस्तों, देखिए गाना प्ले हो चुका है। देखिए वॉल्यूम वगैरह भी काम कर रहे हैं इसके, देखिए प्रॉपर, ठीक है दोस्तों। देखिए वॉल्यूम वगैरह सब प्रॉपर काम कर रहे हैं इसके। अब देखिए दोस्तों बेस की तरफ है, अब इसमें सिर्फ वाइब्रेशन आ रही है, बम बम, अब आवाज़ नहीं आ रही, सिर्फ बेस है, ठीक है दोस्तों। देखिए जो मेरे सामने बोतल लगी है थिनर की, इसमें कुछ वाइब्रेशन हो रही है, देखिए दोस्तों। क्योंकि अब इसमें देखिए बेस का भी अलग हो चुका है, ट्रेबल का, देखिए इधर की तरफ काम कर रहा है ये, ठीक है दोस्तों। देखिए ये बेस के लिए है, और अब मैं जैसे फ्रीक्वेंसी वाली बेस बढ़ाता हूँ इसकी, तो ये तो गेन का है, देखिए ये फ्रीक्वेंसी का है। और यहाँ पे देखिए वाइब्रेशन कर रही है बोतल का पानी, जो उसमें मतलब सैनिटाइजर रखा हुआ है वो भी वाइब्रेशन कर रहा है। अब देखिए ट्रेबल की तरफ, तो दोस्तों देखा आपने कैसे प्रॉपर तरीके से स्विच जो हमने लगाया है यहाँ पे प्रॉपर अच्छे से काम कर रहा है। ऐसे ही आप भी इसी तरह से रिपेयर कर सकते हो। आपके सामने अगर इस तरह का बोर्ड आता है उसमें ऐसी चटकनी टूट चुकी है इसकी, तो बिल्कुल प्रॉपर अब हमारा ये बिल्कुल सही है, सेट बिल्कुल ठीक है। अब इसको कस्टमर को पैक करके दे सकते हैं, या जैसे लाया था ऐसे दे सकते हो। तो इसी तरह से आप भी चला सकते हो दोस्तों। इस पर ग्लू लगा देंगे कि वायर बाद में हटे ना, टच ना हो। दोस्तों आज के लिए इतना ही दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम। वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट कर देना, अपने दोस्तों में शेयर कर देना। जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम दोस्तों।